औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और मौजू है आज का हमारा जी के मज़बूत क़ुव्वत मुदाफ़ियत अमराज से बचाव का ज़रिया है। और इसमें हम सर्दी के अमराज और क़ुव्वत मुदाफ़ियत पर बात करेंगे कि कैसे हम अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग करके बढ़ाकर सर्दी के अमराज का मुकाबला कर सकते हैं। दोस्तों, क़ुव्वत मुदाफ़ियत एक ऐसी क़ुव्वत है जो अमराज या अमराज पैदा करने वाले जरासीमों के ख़िलाफ़ हमारे जिस्म का दिफा करती है। और अगर ये क़ुव्वत मज़बूत हो तो इंसानी जिस्म में अमराज पैदा हो ही नहीं सकते। सर्दी कैफियत में से एक कैफियत है और कैफियत के बिगाड़ से जो अमराज पैदा होते हैं उनकी तादाद 25% है। यानी हमारे जिस्म में अगर अमराज को 100 हिस्सों में तकसीम किया जाए तो उसमें जो 25% हिस्सा है वो कैफियत यानी सर्दी, गर्मी, खुश्की, तरी के बिगाड़ से पैदा होता है। कैफियत के बिगाड़ से पैदा होने वाले अमराज में बलगमी खांसी, बलगमी दमा, पेशाब की ज़्यादती, शुगर, ब्लड प्रेशर का लो हो जाना, खसरा, आतशिक, हैज़ा और फूड पॉइजनिंग वगैरह जैसे अमराज शामिल हैं जो कि मौसम की तब्दीली के साथ ही शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं और बाज़ औक़ात ये वबाई सूरत इख्तियार करके मुआशरे में इंतहाई बिगाड़ का सबब बनते हैं। देखें दोस्तों, ये जो कायनात है ना, ये बहुत बड़ी है, ठीक है जी। और इसके मुकाबले में हमारा जो जिस्म है यानी इंसान जो है वो एक बहुत छोटा सा ज़रा है, ठीक है। ये छोटा सा ज़रा समझ लें, ये इंसान है, ठीक है। इसलिए कायनात को जहान अकबर कहा जाता है और इंसान को जहान असगर कहा जाता है। इंसान जो है वो इस कायनात से ही बना है, इसलिए इस कायनात में आने वाले तग़य्युरात जो है वो इंसान पर लाजमी असरअंदाज होते हैं। और इस कायनाती तग़य्युरात से जो क़ुव्वत इंसानी जिस्म को बचाती है और इसे मौसम के हिसाब से ढालती है वो क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहलाती है। हर उज़्व की अपनी एक क़ुव्वत मुदाफ़ियत है और पूरे जिस्म की अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत है। तो अब ये जो जहान है यानी कायनात है, इसको जहान अकबर कहा जाता है और हमारा जिस्म क्योंकि इस कायनात का ही एक छोटा सा ज़रा है इसलिए इसे जहान असगर भी कहा जाता है। और जब कायनात में कोई कैफियत सर्दी, गर्मी, खुश्की वगैरह बढ़ती है तो हमारा जिस्म ख़ुद को इसके मुताबिक ढालता रहता है और मौसम के हिसाब से हमारा जिस्म जो है वो ख़ुद को एडजस्ट करता है और ये अमल क़ुव्वत मुदाफ़ियत से ही सर अंजाम पाता है। और अगर क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो तो जिस्म ख़ुद को कायनाती मौसमी तब्दीलियों के मुताबिक नहीं ढाल सकता और बीमार पड़ जाता है, ठीक है जी। अब देख लेते हैं मौजूदा मौसम को। मौजूदा मौसम में गर्मी जा रही है और तरी यानी नमी बढ़ रही है। बाहर फ़िज़ा में जो है नमी होती है। हम सुबह को उठते हैं, खेतों को देखते हैं, इधर उधर देखते हैं तो नमी पाई जाती है। अब इस कायनात में जैसे जैसे नमी ज़्यादा होती जाती है सर्दी भी बढ़ती जाती है। इंसानी जिस्म में तरी यानी सर्दी का जो मुतल्लका उज़्व है वो दिमाग है। दिमाग व आसाब जो हैं वो तरी व सर्दी के मुतल्लका जो है वो उज़्व है। अब जिन लोगों के दिमाग व आसाब की क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है तो वो इस मौसमी तब्दीली से बीमार पड़ जाते हैं और जो अमराज रूनुमा होते हैं उनमें नज़ला, ज़ुकाम, बलगमी खांसी, बलगमी दमा, शुगर, हैज़ा, फूड पॉइजनिंग, खसरा, आतशिक वगैरह जैसे अमराज जन्म ले लेते हैं। इसलिए इन आसाबी कैफियत का जो इलाज है वो उज़लाती कैफियत को यानी खुश्की को बढ़ाकर करना है, क्योंकि आसाबी जो अमराज हैं उनका इलाज उज़लाती चीज़ें हैं। और कैफियत को देखें तो अगर कहीं पर नमी बढ़ जाती है तो उसका इलाज जो है वो खुश्की है, तुरशी है, एसिड है, तेज़ाब है, ठीक है जी, प्रोटीन है, सौदा है, ठीक है। तो ये इसका इलाज है। इसलिए इन आसाबी कैफियत का जो इलाज है वो हम उज़लाती कैफियत को बढ़ा कर करते हैं। इसलिए
इन अमराज का मुकाबला करने के लिए हमें जिस क़ुव्वत मुदाफ़ियत की ज़रूरत होगी वो दर्ज झैल अग़ज़िया से पैदा हो सकती है या दर्ज झैल अमल से पैदा हो सकती है। अब सबसे पहले तो देख लें जी कि इस मौसम में जो लोग वर्जिश करते हैं, पैदल चलते हैं, वॉक करते हैं, उनके जिस्म में हर की हरारत पैदा होती है, तो वो इन अमराज से वैसे ही बचे रहते हैं। इसलिए सबसे पहले तो इस मौसम में वर्जिश को लाजमी कर लें, लाजमी वर्जिश करें ताकि इससे क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो जो कि हर की हरारत से पैदा होगी और इसमें जो कैफियत हैं वो जिसमें रुकर मुताफ़न नहीं होंगी, जरासीम पैदा नहीं होंगे और अमराज पैदा नहीं होंगे। इसके अलावा इस मौसम में जो अमराज हमने कहा कि जो जन्म लेते हैं, जैसे ऐसा नज़ला जो मुसलसल बहने वाला हो, बलगमी खांसी, बलगमी दमा, खसरा, आतशेक, हैज़ा, इसहाल वगैरह सारी चीज़ें शामिल हैं। तो इसका इलाज अब हमने करना कैसे है और वो ग़िज़ा से है। तो इसमें मुरब्बा आमला है, मुरब्बा हरड़ है और मुरब्बा सेब है। इनमें से कोई भी चीज़ आप इस्तेमाल करेंगे तो सर्दी के अमराज से बचे रहेंगे। कौन सी सर्दी या तरी या नमी जो अब इस मौसम में पैदा हो रही है। इसके अलावा दही जो है वो इस तरी के सर्दी के अमराज से बचाने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। दही में आप लौंग, दालचीनी, मगज़ जायफल थोड़ा सा पीस कर मिलाकर दही इस्तेमाल करेंगे तो ये आसाबी जरासीमों से पैदा होने वाले अमराज के लिए बहुत ज़बरदस्त है और दही इंतहाई क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने वाली चीज़ है। इसके अलावा लौंग, दालचीनी और लीमू का कहवा भी बहुत ही ज़्यादा मुफीद है और क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाता है। काले चने का शोरबा क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने में लाजवाब है। इसके अलावा मछली, बड़ा गोश्त और मटर ये भी बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं। इसके अलावा भुने हुए चने 20 अदद, किशमिश 10 अदद और इंजीर 5 अदद सुबह, दोपहर, शाम खाना क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। ठीक है जी। अच्छा, अब ये जो चीज़ें बताई हैं यहाँ पर दो सवाल अक्सर पूछे जाते हैं जी कि क्या इसको सेहतमंद अफराद भी इस्तेमाल कर सकते हैं या मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे सवाल आते हैं जी कि मेरा मिजाज खुश्क सर्द है, क्या मैं भी इसे इस्तेमाल कर सकता हूँ, या मेरा मिजाज गर्म खुश्क है या तर गर्म है, असाबी उदी है, फ़लाँ फ़लाँ, तो क्या हम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें एक चीज़ जहन में रख लें कि ये जो चीज़ें हमने बताई हैं ये मौसम की तब्दीली के साथ इस्तेमाल होने वाली हैं और ये सेहतमंद अफराद के लिए हैं, बीमारों के लिए नहीं है। ये जो हमने सारा कुछ बताया है ये सेहतमंद अफराद के लिए है कि वो अगर इस मौसम में इसको इस्तेमाल करेंगे, इस ग़िज़ाई चार्ट को, तो इस मौसम में या इस मौसम की पैदा होने वाली जो अमराज हैं उनसे बचे रहेंगे। पहली बात, यानी ये जो डाइट चार्ट है जो हमने दिया है ये मरीज़ लोगों के लिए नहीं है। मरीज़ लोग पहले अपना इलाज करवाएं और उसके बाद इन चीज़ों को इस्तेमाल करें। ठीक है जी। अब आ जाता है कि आप अगर सेहतमंद हैं, आपका मिजाज कोई भी है लेकिन आप सेहतमंद हैं, तो आप आंखें बंद करके इस ग़िज़ाई चार्ट पर अमल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका मिजाज बिगड़ गया है, आपके जिस्म में कोई मर्ज़ पैदा हो गया है, तो फिर ये आपके लिए मुनासिब नहीं है। फिर पहले आप उस मर्ज़ का इलाज करेंगे और उसके बाद इस पर अमल करेंगे। ठीक है जी। अब फ़र्ज़ करें कि एक बंदा पूछता है जी कि मेरी उम्र 30 साल है और मेरा मिजाज गर्म खुश्क है या तर गर्म है या गर्म तर है, ठीक है, तो क्या मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो आपके लिए इतलान अर्ज़ है कि एक मर्द का जो मिजाज है वो उज़लाती आसाबी से उज़लाती गुदे के दरमियान है और वो अगर तबाही हालत पर है तो जिसमें कोई मर्ज़ नहीं होना चाहिए। ऐसी सूरत में जो है अगर आपका मिजाज गरम खुश्क है, गरम तर है, तर गरम है, तर सर्द है, तो फिर आप ये इस्तेमाल नहीं कर सकते। पहले इलाज करवाएं, मिजाज को दुरुस्त रखें, फिर आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है। तो बुनियादी तौर पर क़ुव्वत मुदाफ़ियत का ये जो चार्ट है ये अमराज से बचाव के लिए होता है। अमराज हो चुके हैं पहले, फिर उनका इलाज होगा, फिर आप ये इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि क़ुव्वत मुदाफ़ियत को
बढ़ाने के लिए जो चीज़ें होती हैं वो होती हैं सेहतमंद अफराद के लिए, और जो बीमार हो चुके हैं तो इसका मतलब है कि उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर थी तो वो बीमार हुए। अब उनके जिस्म में मर्ज़ है, पहले वो मर्ज़ का इलाज करवाएं और इलाज करवाने के बाद फिर इस कुव्वत मुदाफ़ियत के चार्ट पर अमल करेंगे। इसके अलावा आगे चलकर भी हम मौसम के मुताबिक जो है वो कुव्वत मुदाफ़ियत बताते जाएंगे। तो बुनियादी तौर पर ये जो चार्ट हमने बताया ये आसाबी अमराज से बचाव के लिए है, यानी हर फर्द की कुव्वत मुदाफ़ियत को ये स्ट्रांग करेगा ताकि आसाबी अमराज जो कि मौसम के हवाले से पैदा हो रहे हैं वो पैदा ही ना हों।